So Osama, we finally meet again. It's good to see you once again. Kya haal hai? Theek hai, kaise hain? Allah ka shukr. Osama, what were you doing today? I was just planning to go to movie, nothing else than that. You tell. Yeah. And I asked you to come early. Thank you so much. Aapne time nikala aur aap yahan pahunche hain. Osama, I want to know, because in your life, I've talked to you for a long time, and I know it's so inspirational for so many people. You've achieved so many milestones in your life, so many obstacles you've conquered. So what do you want to share with your viewers about those very initial days? How difficult was it for you? It was pretty hard, but you know, like, I've also been able to self-harm myself during depression and everything. Right. Besides the tears and all. But it was what it is. I had to go through and I went through and done. And you conquered it, right? Exactly. Look at you right now. I mean, you are an inspiration because I'm not saying this because I've met you two times and I've seen how much you do. But generally, whoever you meet, they just, you know, get in this awe of you. Exactly. And the reason for that, I think, is your determination to do different things in life. So Osama, what can you tell me about your interest in life? Because you do blogging, you do fashion designing, you write a lot. So these all things, like, how do you develop this interest? Well, I do photography, writing, fashion blogging, and it's very little when I'm mood, then I vlog on YouTube. Right. So, this inspiration is that this is the start of Peshawar, photography. Right. We were in Peshawar, and my growth was in such a mood that I couldn't accept Peshawar society. Achha. So, one day happened, I was just, you know, surfing around the internet, and I got a university. In the university, I got a profile of photography. So, his name is Bilal Farooq. And his photography, I was inspired. Right. So, at the beginning, this was a concert, I think BlackBerry. I started BlackBerry phone with photography. उसके बाद फिर करते करते सपोर्ट मुझे मिला तो मैंने आगे जाके नोकिया फोन यूज किया और बाकी फिर आगे जाके माय पेरेंट्स सपोर्टेड मी तो टुडे आई एम एन आईफोन फोटोग्राफर नॉट जस्ट एन आईफोन फोटोग्राफर मैंने तो आपको कैमरा से भी कैप्चर करते हुए देखा हुआ है राइट वो फिर बाद में मुझे फिर कैमरा भी मिला था सही तो कैमरा मिलके फिर मैंने DSLR से फोटोग्राफी शुरू किया तो फिर वो भी मैंने खेले अभी मैं रिसेंटली अभी मैंने पोर्ट्रेट लेना शुरू किए राइट राइटिंग का फिर इससे इंस्पिरेशन आया कि राइटिंग का भी उसी बंदे से आया था जो बिजनेस के पोइम पढ़े तो मैंने सोचा कि लाइक ये तो ईजी है राइट राइमिंग ठीक राइमिंग करा कि मैंने अपने ग्रामर जो है वो ख़राब कर दिया था देन आई हैड टू टेक ईयर और टू टू पॉलिश माई सेल्फ तो टूडे आई राइट फिलोसफीज कोटेशन पोइम्स और शॉर्ट स्टोरी सो दीज आर जस्ट टू थिंग्स जिनके बारे में भी आपने बताया एक फोटोग्राफी और एक आपकी राइटिंग स्किल्स लेकिन यू डू अ लॉट मोर थिंग्स राइट तो टेल मी अबाउट दैट एज वेल तो मैं फैशन ब्लॉगिंग पे मैंने इस तरह शुरू किया कि बेसिकली यू नो आई एम बेसिकली पठान अच्छा तो द पॉइंट इज कि वहाँ पे ये इतना वो एक्सेप्ट नहीं किया जाता ये लाइक डिफरेंट काइंड ऑफ ड्रेसेज वगैरह सब कुछ मेरा शुरू से शौक था ये जीन्स और शर्ट पहनने का मैंने कभी भी सलवार कमीज का शौक भी नहीं पड़ा हाँ तो हुआ तो क्योंकि मैंने जब ड्रेसेस पहनना शुरू किया तो मुझे लोगों की तारीफ मुझे मिले लाइक यू वेयर गुड ड्रेसेस या तो मैंने सोचा लाइक व्हाई नॉट मूव ऑन विद दैट सो यू स्टार्टेड डेवलपिंग थिंग्स इन योर माइंड और फिर उसके बाद आप उसको पेपर पे बनाना शुरू कर दिया राइट राइट बट ये पेपर में बनाना नहीं शुरू किया बट मैंने सिर्फ इतना किया कि just started imagining it. I was just imagining myself कि यार अगर मैं वो शर्ट पहन लूँ तो कैसा लगूँगा मैं ये पैंट पहन लूँगा तो कैसा लगूँगा तो इस तरह करा करा के मैंने वो फैशन ब्लॉगिंग शुरू किया अच्छा उसामा टेल मी कि इतनी सारी चीज़ें करने के बाद अभी आप क्या समझते हैं कि आने वाले सालों के अंदर वो कौन सी एक वाहिद चीज़ होगी जिसको आप यू नो फॉलो करना चाहेंगे आप अपनी ज़िंदगी में उसको अपना प्रोफेशन बनाना चाहेंगे फोटोग्राफी को राइट और इसकी वजह क्या है उसकी वजह यह कि ये मेरे शुरुआत ही फोटोग्राफी से हुआ था और मैंने क्या कहते हैं आई एम मच बेटर इन दैट लाइक मेरा 80 to 100% तो नहीं लेकिन
70% better हूँ मैं बाकी सब चीजों से. तो you want to follow जिसमें आप सबसे बेहतर हैं. I think हम हर कोई यही करता है ना, जो सबसे ज़्यादा जिसमें आप बेहतर हों आप उस चीज़ को फॉलो करना चाहते हैं. ये भी थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है क्योंकि the way I am and the people over there, और फिर आर्टिस्ट के फिर बताइए कि वो इतना वो नहीं ध्यान दिया जा सकता तो वो. लेकिन फिर भी what do you think about the general you know situation of photographers in Pakistan या even artists जो हैं पाकिस्तान में उनका क्या हाल है इस वक्त? बेसिकली द पॉइंट इज कि एक फोटोग्राफर जब फोटोग्राफी करता है ना तो वो कैमरा खुद होल्ड करके लेता है. मेरा फोटोग्राफी कैसे होता है, आई हैंड यू द कैमरा, आई गाइड यू, ठीक है, आपको उसके मैं मतलब आइडिया मेरा होगा, गाइडेंस मैं दूंगा, यू विल हैव टू मूव द कैमरा एंड टेक अ पिक्चर, ठीक है. अब ये चीज़ थोड़ा सा मुश्किल है जब आप इवेंट कवर करते हो, क्योंकि इवेंट में ये होता है कि आपको मोमेंट कैप्चर करना पड़ता है, ठीक है. So, and do you think that they are being well paid even after all this hard work? So, agar compare kare mera kaam baki sare photographers ke sath, yes indeed they like they doing pretty good job. Right. Uska wajah ye hai ki they doing all the work by themselves. Aur phir ye ki wo phir normal log hai. To log zyada wo karenge ki ha ye sahi hai, theek hai. Camera hai sab kuch. But ye ki jab mere paas jab mera jab bari aa jata to then somehow painted get confused pe yaar like they get surprised ke isne kiya bhi kaise hai ye. Are you talking about that? Karega kya karega, yeah to itna wo nahi hai mera. But I guess that's what you all are about. You're breaking all the stereotypes and the taboos related to, you know, various conditions that people have in this country. Osama, we're going to go inside, kuch order karte hain aur phir mazid baat cheet karte hain, theek hai, let's go. Menu card you have it? Yeah. इतनी प्यारी जगह है ना ये सामने, इंटरेस्टिंग. सैमसंग कुछ ज़्यादा ही फ्यूचर पे जा रहा है. थैंक यू. सैमसंग कुछ ज़्यादा ही फ्यूचर पे जा रहा है. कभी ये नोटिस किया? हाँ. और इतना मतलब फ्यूचर पे जाने की जरूरत ही नहीं है. दिस इज 2019, लेट्स सपोर्ट में जब जितना एप्पल जा रहे हैं ना तो वो अपने हिसाब से वो ईयर के मुताबिक जा रहे हैं. अब उनको चाहिए कि ये जस्ट फोल्डिंग फोन जो उन्होंने निकाले जो फ्लॉप हो गए, ये होना भी चाहिए था एटलीस्ट 2023 तक. पर वो ने कम अपने यू नो कस्टमर्स बढ़ाने के लिए उन्हें प्रॉबली जल्दी जल्दी कर रहे हैं और इसी वजह से उन्होंने अपने लॉट पे कर दिया. सही बात है. अच्छा ओसामा, हम वापस आते हैं इंटरव्यू की तरफ. थोड़ा सा मैं जानना चाहता हूँ, चलते हैं बैक टू द टाइम व्हेन यू वर बीइंग बुलीड बाय यू नो किड्स अराउंड यू एंड यू वर क्वाइट यंग. तो उस टाइम इवन यू डिडंट आइडेंटिफाई कि आपको बेसिकली जो ये प्रॉब्लम थी और उस टाइम पे आपको काफ़ी सारे लोग बुली करते थे और आप वो सारा जो उनकी गलती थी वो अपने ऊपर एज अ ब्लेम ले रहे थे कि शायद आपके अंदर कोई मसला है. तो उस पीरियड के अंदर लाइक व्हाट वाज गोइंग ऑन, कैन यू टेक अस बैक टू दैट? वेल बैक इन द डेज जब मेरे जब मुझे पता नहीं था कि मैं पीपल लाइक यू नो दे वर लाइक बुलीइंग मी, जो मुझे मेरे कॉपी भी करते थे और मेरे तरह नकल करते थे सब कुछ. तो मुझे वो चीज एट फर्स्ट मुझे थोड़ा सा वो अजीब सा लगता था कि ये क्यों कर रहे हो, लाइक व्हाई. बट देन विद द पैसेज ऑफ टाइम जब मुझे फिर घर जाना पड़ा, घर जाते फिर मैं अम्मा पापा को बोलता कि यार आज एक मतलब आज एक लड़के लड़का ने ये कह दिया, लड़की ने ये कह दिया, सब कुछ लाइक डांट. तो माई मॉम एंड डैड यू दे वर लाइक बेटा कुछ नहीं है, काम डाउन, ये बस हमें दोस्त है, ये वो डेट नॉट एज यूजुअल यू नो लाइक डेट पेरेंट्स ओल्ड पेन व्हाट दे डू रादर देन अंडरस्टैंडिंग द मेंटल इशू. सो ये वो मुझे समझाते रहे, मैंने इजी लेता गया, इजी लेता गया. और विद द पैसेज ऑफ टाइम सम पीपल स्टार्टेड एक्टिंग लाइक मी, या राइट टू टीज यू राइट ऑन माय फेस, या the way I was moving, the way I was shivering and all, that was the point where I realized ki nahi kuch to gadbad hai. Then I started thinking ki yaar
जब मैं साइड पे बैठा था मैं ये सोचा मैंने यार कि वो फला लड़का था ऐसे क्यों किया था तो फिर मतलब ऐसे होते कि मुझे मेरे मुंह पे भी आके बताते थे कि यार तुम ऐसे हिलते क्यों हो तुम ऐसे करते क्यों हो तो फिर मैं घर जाता था बाबा को बोलता था बंदार वो लाइक यार कुछ नहीं है रिलैक्स लाइक यू आर टोटली फाइन यू वॉक नॉर्मल यू एक्ट नॉर्मल and this is nothing just relax calm down and simple and dark but then I had to go with the flow but like let me give you a short example really yeah. short example ek din ho kuch I've always been a mother boy right okay? yeah ek din ho kuch kyunki kisi event pe the shaadi pe to wahan pe ab main pyaas laga to main mamma ko bolya main kya I'm going to go drink water so मुझे कम्प्लीटली आइडिया नहीं था जस्ट लाइक एवरीबडी अराउंड द वर्ल्ड आई वाज जस्ट लाइक केयरलेस और सब कुछ मैं पानी पीने गया हूँ और पानी गिरा भी मेरे छोटे के ऊपर नो प्रॉब्लम की बात करते अब जैसे मैंने गिलास रखा और राइट में देखा तो दो लड़के थे मतलब दे वर कंटिन्यूअसली स्टेयरिंग एट मी और जब मैंने इनको मोड़ा मैंने जब उनको देखा तो One of the boys was like, why do you shiver like that? Yeah. I mean, he basically copied me. Why do you shiver like that? I mean, what? He repeated. I mean, what? He repeated the same thing. I mean, I have no idea what he's talking about. But he looked at me for 5 seconds and they ran away. And if I talk about this, I was like, maybe 8 or 9 years old. So you were still thinking कि मेरे अंदर मसला है कोई? ये मेरे अंदर मसला है तो मुझे फिर realize हुआ कि नहीं कुछ तो गड़बड़ है। फिर मुझे आहिस्ता-आहिस्ता with the help of bully and all, I came to know कि okay I have you know my body shape. So when was that point जब आपने finally decide किया कि आप अपने parents को convince करें to find out कि actually ये issue क्या है? When was that time? नहीं My parents have been working on me since I was born. Oh, and so they didn't let you know that they already know that. That's the whole point. That's the whole point. My mom and dad, they have never let me know. They never made me feel like that. Because my dad has always been supporting me. That is such a wonderful thing. My dad would like it. इसको जो मर्जी है चाहिए मैं इसको लेके दे दो ताकि ये feel ना कराए कि ये मैं अच्छी हूँ. ठीक है. Even though my mother would like that to at some to क्या कहते हैं फिर मेरे जो servant जो थे वो भी मुझे कभी कुछ feeling कराया था तो Osama, I think this is very inspirational. I'm sure जो इस वक्त लोग हमें देख रहे होंगे वो भी इस चीज से identify कर सकते होंगे at many levels. मैं तो especially कर सकता हूँ कि जब आपकी फैमिली और आपके इर्द गिर्द जो आपका सपोर्ट सिस्टम है वो इतना स्ट्रांग होता है और वो आपको यू नो इस तमाम मुश्किल के अंदर आपकी एक बैकबोन बन के आपको सपोर्ट करवाता है कि जस्ट कीप गोइंग ऑन यू नो कीप अ ब्लिंकर ऑन एंड डोंट लुक हियर एंड देयर जस्ट फोकस ऑन लाइफ तो व्हेन योर पेरेंट्स डिड ऑल ऑफ दैट राइट नाउ व्हेन यू लुक बैक डू यू फील एक्सट्रीमली ग्रेटफुल कि वो सपोर्ट सिस्टम आपके पास था और कितना ज़रूरी है ऐसी सिचुएशन के अंदर कि आपके पास ऐसा सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए And think about it, all this, you know, कि बाकी अगर ये support ना होता तो मैं obviously जब बाकी जो लोग जो disabled हैं जो कुछ कर नहीं सकते हैं तो मुझे पता है कि I would be like one of them. Right. मुझे पता है कि I would be like बिल्कुल एक सिंपल नॉर्मल सा बंदा होता क्योंकि मुझे कोई support ना मिलता ना मुझे वो टैलेंट फाइंड आउट करने के लिए सपोर्ट ना मिलता है डू यू थिंक यू आर लकी यस या या आई एम नॉट गोइंग टू से आई एम नॉट गोइंग टू से आई एम द लकीएस्ट बट आई एम लकी टू गेट दिस सपोर्ट के सपोर्ट बट देन फिर भी इतने सालों बाद भी अगर मैं तो और जैसे फिर मैं बाहर दुनिया को देखता रहता हूँ तो यू नो दे जस्ट वॉक नॉर्मल सपोर्ट तो मेरा माइंड भी वो कहेगा तो एक ब्रेन वॉश हो चुका है लाइक इन्फ्लुएंस आ चुका है लोगों से राइट तो इफ आई एम डूइंग समथिंग मतलब लेट्स सपोज इफ आई एम पिकिंग अप अ ग्लास या समथिंग तो मेरे माइंड में ये होता है कि आई एम पिकिंग अप इट रियली नॉर्मल वे
Right. जब मैं उठाता हूँ शेवर करना शुरू हो जाता है बाहर से मैं बारह हो जाता हूँ तो पिक एंड पुट इट बैक राइट तो ये कंफ्यूजन फिर आ जाते इतने सारे बाद भी कॉन्शियस हो जाते हैं बहुत right. बहुत कॉन्शियस तो मैं बहुत होता हूँ लेकिन उसामा आई हैव टू से कि आपसे जब बात बंदा कर रहे होते हैं तो आप बिल्कुल कॉन्शियस नज़र भी नहीं आते और आपकी पर्सनालिटी इस तरीके से रिफ्लेक्ट हो रही होती है यू नो यू सीम एक्सट्रीमली कॉन्फिडेंट आई वांट टू नो कि व्हाट इज़ दैट वन थिंग इन योर लाइफ जिसने कॉन्स्टेंटली आपको पुश किया अपने इस कॉन्फिडेंस को बरकरार रखने के लिए ये मुझे रिसेंटली भी किसी ने पूछा था कि व्हाट इज दैट वन थिंग दैट कीप्स यू मोटिवेटेड या मैंने कहा इट्स नॉट ओनली वन थिंग बट जो मैंने सबसे पहला जो पॉइंट जो मैंने दिया ना वो ये था कि I'm different. I'm disabled. तो disabled के साथ साथ मेरे choices भी ऐसे हैं कि मतलब the way my choices are, the way I am basically. That makes the combination so like unique, you can say. That is so interesting. That is very interesting. That keep me motivating कि यार क्योंकि obviously अगर मैं कुछ तो अपने नए बंदे से कुछ किसी से साथ मिल जाता हूँ तो वो लाइक डिड डिड गज मी लाइक यार ये कितना सिंपल हो गया ये सब कुछ लाइक दैट बट व्हेन आई स्टार्ट ओपनिंग अप तो दे रियलाइज दैट यू आर जस्ट नॉर्मल यू आर जस्ट लाइक यू नो एनीवन या एग्जैक्टली एंड दे थिंक कि आई ही इज सच एन अमेजिंग बिकॉज आई हैव बीन वर्किंग ऑन मायसेल्फ दैट इज सो ट्रू आई हैव बीन वर्किंग ऑन मायसेल्फ कि आई आई कैन नॉट बी बेटर देन अदर्स Yeah. But at some point I have to be better. Right. I have to be better. So kya kehte hain for example if I meet somebody yeah. to wo karen ki wo sochenge ki yaar ye bahut hi simple sa hai but then main apna photography show karta hu for example aur phir yahan pe main unko apne ye batata hu ki I even go and drink coffee and ye cheez mujhe pasand hai And how do you feel जब आप उनके मुंह पे वो look देखते होंगे कि वो surprise हैं कि ये कर लेता है इस तरह It's so amazing I swear to God I feel like ये like didn't well I was like I was doing all this क्योंकि मुझे proudly feel इतना होता है क्योंकि the reason is that all the work I have done on myself मुझे वो एक sort of achievement feel होती है achievement feel exactly Zabardast. Okay, Osama, let's talk about your interest now. I know कि आप काफी सारी movies भी देखते हैं. आज भी आप एक movie देखने जा रहे हैं. तो which is that movie that you in the recent time that you have seen and you like the most right now? Or are you excited for Avengers: The Endgame? Yeah, I am kind of excited because you know मैं इस सभी बोर्ड के हीरो का फैन हूँ, especially Marvel का. I'm a DC fan. Right. So bad real है कि. So you will be constantly. You know, like in that situation जहाँ पे आप Marvel को support नहीं करोगे, पर आप movie देखने जा रहे हैं। नहीं, हाँ, obviously देखो अगर you know we are all the time on the social media। Yeah। तो लोगों के वो comments पढ़ते हैं, लोगों के तारीफें सुनते हैं, positive, negative दोनों। I look for the positivity। Right। तो even though that is the most important thing। Yeah। Even though अगर किसी को let's support Pakistani movie, mostly Pakistani को नहीं पसंद। मुझे पसंद है क्योंकि आई एम लाइक के हमारे इंडस्ट्री कितना अच्छा हो रहा है ठीक है ये ठीक है चलो कोई बात नहीं एक सम पॉइंट उनकी मूवी लगते हैं इंडियंस के साथ पर उनको वक्त देना चाहिए वक्त के साथ हाँ, उनको थोड़ा सा सपोर्ट देना लेकिन फिर भी अलग है पॉजिटिव साइड बट फिर भी मैं मूवी देखना जाता हूँ मार्वल सॉरी एवेंजर्स के लिए मैं इससे जा रहा हूँ क्योंकि एक तो क्योंकि ऑलरेडी वो बिलियन डॉलर्स कमा चुकी है और आप उसको मजीद सपोर्ट कर रहे हैं उसामा आई गॉट योर दैट इवन द माय डॉक्टर स्ट्रेंज इज वन ऑफ माय फेवरेट सुपरहीरो ऑफ मार्वल ग्रेट दैट्स वंडरफुल एंड व्हाट अबाउट म्यूजिक व्हाट काइंड ऑफ म्यूजिक डू यू लाइक इट्स अ इंडियन मतलब बॉलीवुड मूवीज वाले सॉन्ग हां आई लिसन टू यू नो लाइक इन पंजाबी रैप पंजाबी हिप हॉप एंड इंग्लिश हॉलीवुड हिप हॉप और फिर हॉलीवुड में कुछ सेलेक्टिव गाने जो मुझे पसंद आ गए कि आई लाइक ओह यार दैट इज अमेजिंग दैट्स वंडरफुल व्हेन आई ऐड इन कलेक्शन दैट टू अ फिल्म मोस्ट थ्री ये कि अंडरग्राउंड जो सिंगर होते ना पाकिस्तानी के जिनको प्रमोशन नहीं मिलते उनको मैं सबसे ज्यादा सपोर्ट करता हूं ताकि यू नो उनका थोड़ा सा नाम बन जाए सामा हाउ ओल्ड आर यू 22 23 23 एंड आई एम 23 एज़ वेल और मैं इस वक्त यहां बैठा हुआ
आपकी सोच से इतना इंस्पायर हो रहा हूँ. आई कांट इवन टेल यू. थैंक यू फॉर कमिंग टू द शो टुडे. आई रियली हैव टू से इट वाज अ प्लेजर मीटिंग यू वंस अगेन एंड डिस्कसिंग ऑल दीज थिंग्स. थैंक यू टू द व्यूअर्स एज वेल फॉर वॉचिंग अस. उसामा, वुड यू लाइक टू से एनीथिंग इन द एंड? Yeah, but I guess I am enough. Like I'm enough for the people to who are watching this. I'm enough. Like that's a beautiful really good example. On that beautiful note, thank you once again, Osama. All right, Osama, I'll see you very soon, inshallah. Thank you so much for coming once again. हम फिर से मिलते हैं, ठीक है? Take care, लाफिस. और इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं आज के शो के इख्तिताम पर. आई होप यू लाइक दिस फर्स्ट एपिसोड ऑफ लाइफ एट सिटी 2. इस शो का मकसद ही ये है कि हम आपके पास ऐसी स्टोरीज लेकर आएँ जो शायद आप जिनके बारे में ना जानते हों और जो थोड़ी सी अपनी कम्युनिटी के अंदर मशहूर है, उनका इम्पैक्ट जो है अपने लोगों के इर्द गिर्द बहुत ज़्यादा है. और आप समझते हैं कि अगर आपके पास ऐसी कोई स्टोरी है जिससे लोग इंस्पायर हो सकते हैं, जिनको हम कवर कर सकते हैं और यू नो एज अ मोटिवेशनल फैक्टर्स लोगों के आगे प्रेजेंट कर सकते हैं, तो आप हमें बता सकते हैं हमारे सोशल मीडिया पेजेस पर, इस वीडियो के नीचे कॉमेंट करके भी बता सकते हैं ताकि हम आपको रीच आउट कर सकें. आई होप आपको ये एपिसोड पसंद आया होगा. वंस अगेन विद दिस, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़. एंड आई वुड लाइक टू थैंक ग्लोरिया जीन्स F7 फॉर स्पॉन्सरिंग दिस होल एपिसोड. थैंक यू.